दोस्तों आज की वीडियो जो है वो एक लैपटॉप अपग्रेड के हवाले से है। हम अपग्रेड करेंगे अपने डेल के 5000 सीरीज़ के लैपटॉप को और इसके अंदर हम अपग्रेड करेंगे हार्ड ड्राइव को, क्योंकि प्रीवियसली इसके अंदर जो हार्ड ड्राइव थी वो एक नॉर्मल 5400 RPM वाली हार्ड ड्राइव थी। तो हम उसको रिप्लेस करेंगे एक WD की हार्ड ड्राइव जो कि SSD ड्राइव है और ये हमारे पास 500 GB में अवेलेबल है। तो हम इससे अपग्रेड करेंगे। SSD हार्ड ड्राइव लगाने का मकसद सिर्फ ये है कि इसकी परफॉर्मेंस में काफ़ी ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा एज़ कम्पेयर टू नॉर्मल हार्ड ड्राइव के। तो चलिए सबसे पहले हम इसको करते हैं अपग्रेड। तो इस वीडियो का एंड तक देखते रहें। मैं हूं रज़ा और आप देख रहे हैं टेक गीक को। तो अपग्रेड करने से पहले हम अपनी प्रीवियस हार्ड ड्राइव को चेक कर लेते हैं कि इसकी क्या परफॉर्मेंस है। बटन ऑन होने से लेके अपने डेस्कटॉप तक आने में कितना टाइम लेता है ये, और ये तमाम फाइल्स लोड होने के में तकरीबन ये 54 सेकंड लेता है, जो कि काफ़ी लेट है इस लैपटॉप के हवाले से। चले अब हम इसके अपग्रेड को करते हैं स्टार्ट। सबसे पहले हमने करना है अपने लैपटॉप को कम्प्लीटली शट डाउन। उसके बाद हमने इसके जो बैक प्लेट है उसको खोलना है। और एक अच्छी चीज़ ये है कि इसके जो तमाम स्क्रूज हैं वो बिल्कुल सेम साइज़ के हैं, तो हमें बिल्कुल प्रॉब्लम नहीं होगी कि ये स्क्रू आपस में कहीं मिक्स ना हो जाए। और इसकी जो डिसअसेंबली है वो बहुत ही ज़्यादा इजी है। सिर्फ बैक प्लेट को आपने साइड से जो इसके लॉक्स है वहाँ से खोलना है और ये बिल्कुल ईजीली ओपन हो जाएगा। और बैक प्लेट ओपन होने के बाद ये मदरबोर्ड हमारे सामने बिल्कुल एक्सपोज हो गया है। लेफ्ट साइड पे आप देख सकते हैं कि ये हमारी रैम की स्लॉट्स हैं। अगर आपने रैम को अपग्रेड करना है तो वो भी सेम प्रोसीजर होगा। और टॉप पे आप देख सकते हैं कि इसकी जो है बैटरी है, तो बैटरी भी सेम प्रोसेस से अपग्रेड हो सकती है या चेंज हो सकती है। और यहाँ पे देख सकते हैं ये हमारी हार्ड ड्राइव जो कि यहाँ पे फिक्स है। हम इसको करते हैं अनस्क्रू। तो यहाँ पे जो हार्ड ड्राइव है हमारे पास वो एक केस के अंदर फिक्स है। तो पहले हम इसको केस से निकालेंगे, उसके बाद अपनी जो हार्ड ड्राइव है उसको हम इस केस में लगाएंगे और फिर उस केस को हम फिक्स करेंगे अपने लैपटॉप में। तो ये हमारे सामने WD की ब्लू हार्ड ड्राइव जो कि 500 GB है और इसकी प्राइस जो है वो पाकिस्तानी मार्केट में 16,500 रुपीज़। और इसकी परफॉर्मेंस जो है वो काफ़ी बेहतर है। और चले हम इसको पहले लगाएंगे, उसके बाद हम इसकी परफॉर्मेंस भी देखते हैं। तो हम इसको केस में लगाएंगे और इस केस को हम वापस अपने लैपटॉप में फिक्स करेंगे। हार्ड ड्राइव हमने लगा दी है अपने केस में और अब हम इसको करेंगे अपने लैपटॉप में फिक्स। उसके बाद हम इसकी बैक प्लेट को लगाएंगे और उसको हम कर देंगे स्क्रूज। बैक प्लेट लगाते हुए एक चीज़ जो है वो ध्यान में रखने की है कि इसके जो तमाम लॉक्स हैं वो बिल्कुल प्रॉपर्ली अपनी जगह पे बैठ गए हैं। और मेक श्योर कर लीजिएगा कि बिल्कुल इसके लॉक्स जो हैं वो अपनी जगह पे बैठ गए हैं। उसके बाद आप इसको करेंगे स्क्रू। तो इसके लॉक जो है वो बिल्कुल बैठ गए हैं अपनी जगह पे। तो चले अब हम जल्दी से कर देते हैं, इसके जो तमाम स्क्रूज हैं उनको लगा देते हैं वापस। और उसके बाद हम इसको बायोस में जाके चेक करेंगे कि हमारी हार्ड ड्राइव बिल्कुल वो आ गई है इसके अंदर कि नहीं आई। और हार्ड ड्राइव जब भी आप चेंज करें या रिप्लेस करें या अपग्रेड करें तो हमेशा ऑपरेटिंग सिस्टम जो है उसको ज़रूर रीइंस्टॉल करें ताकि जो आपकी हार्ड ड्राइव है उसकी परफॉर्मेंस पूरी मिल सके।
और ये आपके सामने हमारी WD की हार्ड ड्राइव जो है 500 GB ये बिल्कुल शो हो रही होगी। तो चलिए, हमने अपने ऑपरेटिंग सिस्टम को कर लिया फ्रेश इंस्टॉल। उसके बाद हम इसको करते हैं टेस्ट। हमने कर दिया इसको ऑन और ये नॉर्मल स्पीड पे बिल्कुल। हम देखते हैं कि फ्रॉम पावर ऑन से लेके डेस्कटॉप तक आने के लिए ये कितना टाइम लेता है। और ये सारी फाइलें लोड हैं और तकरीबन 22 सेकंड भी है इसने। दोस्तों, आज हमने अपग्रेड किया अपने डेल के 5000 सीरीज़ के लैपटॉप को विद SSD ड्राइव। और SSD ड्राइव अपग्रेड करने के बाद जो एक चीज़ है इम्पॉर्टेंट, वो ये है कि अगर आप परफॉर्मेंस चाह रहे हैं SSD ड्राइव की अपनी, तो आपको अपना जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो बिल्कुल फ्रेश इंस्टॉल करना पड़ेगा ताकि आपको इसकी परफॉर्मेंस फुल मिल सके। और अगर आप OS माइग्रेशन की तरफ जाएंगे तो कुछ प्रॉब्लम्स हो सकती हैं या आपको उस तरह की परफॉर्मेंस नहीं मिलेगी जो आप चाह रहे हैं। तो हमेशा जब भी आप SSD ड्राइव या अपनी किसी भी हार्ड ड्राइव को अपग्रेड करें या चेंज करें, तो इट इज़ रिकमेंडेड कि आप उसकी जो ऑपरेटिंग सिस्टम है उसको फ्रेश इंस्टॉल करें और उसके बाद आपको इसकी परफॉर्मेंस मिल सकती है। आई होप कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।